जंगल में टूनी चिड़िया अपने 3 बेटियों के साथ में रहती थी। टूनी चिड़िया की तीनों बेटियां बहुत ज्यादा सुंदर थी, लेकिन टूनी चिड़िया अपने बेटियों के बारे में हरदम चिंता लेती रहती थी, क्योंकि टूनी चिड़िया बहुत ज्यादा गरीब थी। एक दिन की बात है, टूनी चिड़िया की बेटी मुनमुन कहती है, माँ, तुम क्यों हरदम चिंता में रहती हो? क्या चिंता में रहने से हमारे घर की हालात सुधर जाएगी? माँ, हरदम तुम चिंता में मत रहा करो, वरना तुम बीमार पड़ जाओगी। समझी माँ तुम? और वैसे भी हमारे घर का हालात जैसा भी हो, हम सबकी जिंदगी कट रही है ना। बस ईश्वर पर भरोसा करो माँ, वो सब ठीक कर देंगे। क्यों ना करूं बेटा चिंता। इस जंगल में जितने भी सारे पक्षी हैं, सब अपने परिवार के साथ में खुशहाल जिंदगी बिता रहे हैं। और तो और वे सब अमीर भी हैं, और वे सब अच्छे अच्छे भोजन भी खाते हैं। उन सबको देखकर मेरा भी मन करता है मैं भी तुम सबको अच्छे अच्छे भोजन दूं, लेकिन ये सब हम लोगों के नसीब में कहाँ है। सिर्फ हम लोगों के नसीब में दुख ही दुख लिखा हुआ है। न जाने ईश्वर को हम सब पर कब तरस आएगी। माँ, हम लोगों की प्रार्थना ईश्वर जरूर सुनेंगी, तुम चिंता मत करो माँ। अगर इस तरह से चिंता करती रही तुम बीमार पड़ जाओगी माँ। मेरी बात मान लो, इस तरह से उदास मत रहा करो माँ। हम लोगों की जिंदगी में एक दिन न एक दिन जरूर खुशियाँ आएगी माँ। हाँ माँ, मुनमुन दीदी सही कह रही है। हम लोगों की जिंदगी में एक दिन न एक दिन जरूर खुशी आएगी माँ। न जाने तुम क्यों चिंता करती रहती हो। चिंता करना छोड़ दो माँ। हम लोगों के भाग्य में जो होगा अच्छा ही होगा। समझी माँ तुम? बस ईश्वर पर भरोसा रखो, हम लोगों की जिंदगी में जरूर खुशियाँ वो देंगी। बेटा, ईश्वर को खुशियाँ देना रहता तो थोड़ी ना तुम्हारे पिताजी को ले जाते। खुशियाँ के बदला तो ईश्वर गम दे दिए हैं। अब तुम सब बड़ी हो गई हो, शादी के लायक। न हमारे पास घर है, न हमारे पास पैसे हैं। मैं तुम लोगों का शादी कैसे करूँगी? अगर तुम्हारे पिताजी आज जिंदा होते तो हम सब की ये हालत नहीं होती। बस मैं यही चिंता करती रहती हूँ, तुम लोगों का शादी मैं कैसे करूँगी। ना हमारे पास पैसे हैं, ना हमारे पास जमीन है। अगर जमीन रहता मैं जमीन बेचकर तुम सबका शादी कर देती, फिर हमारे सर से बोझ कम हो जाता। और वैसे भी जवान बेटियों को ज्यादा दिन घर में नहीं रखा जाता है बेटा, वरना आसपास के लोग तरह तरह के बातें करने लगते हैं और गलत निगाह से भी देखने लगते हैं। बस मैं यही चिंता में रहती हूँ बेटा, तुम सबका अच्छे से शादी हो जाता तो अच्छा रहता, हमारे सर से बोझ कम हो जाता। लेकिन ईश्वर को मुझ पर दया आएगी तब तो बोझ कम होगा। न हमारे पास घर है, न हमारे पास जमीन है। मैं करूँ तो क्या करूँ? अगर मैं काम के लिए भी जाती हूँ, मुझे कोई काम नहीं देता है। अगर मुझे काम मिल जाती तो कुछ सहारा हो जाता, लेकिन ईश्वर को यह भी मंजूर नहीं है कि मैं काम करूँ। माँ, अगर हम सबके भाग्य में जो लिखा हुआ होगा वही ना होगा। तुम इतना ज्यादा क्यों चिंता कर रही हो? हम सब बहनों को अच्छे से शादी हो जाएगी। ईश्वर जरूर कोई ना कोई रास्ता निकालेंगे। तुम चिंता मत करो माँ, सब ठीक हो जाएगा। हाँ माँ, मुनमुन दीदी सही कह रही है। ईश्वर हम सब के लिए जरूर रास्ता निकालेंगे। माँ, हम सब चलते हैं जंगल की सैर करने। बहुत दिन हो गया है माँ जंगल की सैर किए हुए। मुझे यहाँ बिल्कुल भी अच्छा नहीं लग रहा है माँ। चलो ना माँ। बेटा, मैं नहीं जाऊंगी, मेरा मन नहीं है। तुम तीनों बहनें साथ में जंगल की सैर करने चली जाओ। नहीं माँ, साथ में तुम भी चलोगी जंगल की सैर करने। हम सब अकेले नहीं जाएंगे। ठीक है बेटा, तुम जिद कर रही हो तो चलते हैं हम सब साथ में जंगल की सैर करने। फिर सारे पक्षी जंगल की सैर करने चले जाते हैं। थोड़ी देर और वे सब उड़ते हैं और एक पेड़ पर जाकर बैठ जाते हैं। माँ, मुझे बहुत अच्छा लगा जंगल की सैर करने में। हाँ माँ, मुझे भी अच्छा लगा जंगल की सैर करने में। अच्छा, तुम दोनों कहो तो और मैं जंगल की सैर करा दूं। न जाने फिर कब मौका मिलेगा यहाँ आने का। नहीं माँ, बहुत ज्यादा थक गए हैं, फिर कभी जंगल की सैर कर लेंगे। अच्छा ठीक है तब बेटा, कोई बात नहीं है। दोनों माँ बेटी बातें कर रहे थे, तभी उधर से बुलबुल कौवा आती है। अरे टूनी बहन, तुम यहाँ क्या करने आई हो? अच्छा, अब मैं समझी, तुम परेशान होकर अपने बेटियों के साथ में जंगल की सैर करने आई हो ना। और हाँ, ईश्वर को भी तुम पर रहम नहीं आ रहा है। कितनी ज्यादा तुम बदकिस्मत हो, बेचारी सिर्फ अपने बेटियों के बारे में सोचती रहती है। न जाने तुम्हारी जिंदगी में कब खुशियाँ देंगे ईश्वर।
तो क्या करूं मैं बुलबुल कौवा, दुख ना रहूं तो खुश रहूं। इस जंगल के सब पक्षी अपने काम से काम मतलब रखते हैं और इस जंगल के पक्षी थोड़ी ना गरीबों की मदद करते हैं, सिर्फ अमीर लोग से ही लगाव रखते हैं और अमीरों की ही मदद करते हैं। लेकिन कोई बात नहीं, एक दिन ना एक दिन ईश्वर हमारी मदद जरूर करेंगे। बस हमारे घर देर है अंधेर नहीं, मेरे घर भी रोशनी आएगी। बस सब्र रखना होगा, सब्र का फल बहुत मीठा होता है। हाँ टूनी बहन, सब्र तो रखना ही होगा। खैर ये सब बातें छोड़ो, अब मैं चलती हूँ। और हाँ, दुख होने की ज्यादा जरूरत नहीं है, सब ठीक हो जाएगा। हाँ बुलबुल कौवा, जैसा तुम कह रही हो वैसा ही हो। बस ईश्वर से यही प्रार्थना करते रहना हमारी जिंदगी में जल्दी खुशियाँ आ जाए। हाँ टूनी बहन, ऐसा ही होगा, तुम्हारे जिंदगी में जल्दी ही खुशियाँ आएगी। ठीक है, अब मैं चलती हूँ, तुम लोग अपना ख्याल रखना। इतना कहकर बुलबुल कौवा वहाँ से चली जाती है। इधर टूनी चिड़िया कहती है, बेटा अब चलो घर, बहुत समय से हम लोग यहाँ हैं, अब रात भी होने वाली है, चलो बेटा यहाँ से। ठीक है माँ, चलो तब। फिर सारे पक्षी अपने घर आ जाते हैं। बेटा आज की रात हम सबको भूखे सोना होगा, मेरा बिल्कुल भी मन नहीं है भोजन की तलाश में जाने का। मुझे थकावट सा लग रहा है बेटा, आज हम सबको भूखे सोना होगा। और वैसे भी भोजन की तलाश में जाऊंगी तो भोजन भी नहीं मिलेगा। लेकिन बेटा भोजन मिले या ना मिले, लेकिन मैं फिर भी जाती भोजन के लिए। मालूम नहीं मुझे क्यों थकावट जैसा लग रहा है और कुछ अजीब सा भी लग रहा है बेटा, मुझे ठीक नहीं लग रहा है। माँ कोई बात नहीं, तुम चिंता मत करो, आज की रात हम सब भूखे सो जाएंगे। ठीक है बेटा, लेकिन मैं सुबह जरूर जाऊंगी भोजन के लिए, फिर तुम सब पेट भर भोजन खाना। चलो हम सब अभी सो जाते हैं। फिर सारे पक्षी सो जाते हैं। फिर रात से दिन हो जाती है। टूनी चिड़िया की तीनों बेटियां सोकर उठ गई थीं, लेकिन टूनी चिड़िया अब तक नहीं उठ पाई थी। अपनी माँ को देखकर नैना कहती है, मुनमुन दीदी, माँ क्यों नहीं उठी? माँ अब तक उठ जाती थी सोकर, लेकिन आज माँ को क्या हो गया है, अभी तक नहीं उठी है सोकर? नैना, माँ हम सबको छोड़कर ईश्वर के पास चली गई है, हम सब अनाथ हो गए हैं नैना। मुनमुन दीदी, माँ हम सबको छोड़कर क्यों चली गई? माँ बोली थी हम सबको भोजन लाकर देगी, लेकिन क्यों मुनमुन दीदी? ईश्वर हमारे साथ ऐसा क्यों किए? हम सब कैसे रहेंगे माँ के बिना? दोनों पक्षी बातें कर रहे थे, तभी उधर से मीठी तोता आती है। नैना क्यों रो रही हो, क्या बात है बेटा? और तुम्हारी माँ भी तक क्यों सो रही है? मीठी आंटी, अब हमारी माँ जिंदा नहीं रही, हमारी माँ अब ईश्वर के पास चली गई है, अब हम लोग अनाथ हो गए हैं मीठी आंटी। अब हम लोग कहाँ जाएंगे? माँ तो हम लोगों को छोड़कर चली गई है ईश्वर के पास, न जाने हम लोगों के भाग्य में क्या लिखा हुआ है। नहीं बेटा, तुम लोग अनाथ नहीं हुए हो, मैं तुम लोग का देखभाल करूंगी, चलो यहाँ